بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى اهل بيته الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد الحمد لله والصلاه على عليها معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ کا میزبان زین رضوی ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پروگرام تفسیر قرآن جس میں سورہ دہر پر تفسیر بیان کر رہے ہیں حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا ممتاز جعفر صاحب قبلہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں آئیے پروگرام کو زیادہ دیر نہ کرتے ہوئے شروع کرتے ہیں آگاہ کا استقبال کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ پچھلی نشست ہماری تھی 70ویں نشست 16ویں آیت آج 18ویں نشست ہے 70ویں آیت پر آپ تفسیر بیان کریں گے لیکن اس سے پہلے میں ناظرین سے ایک سوال ایک ان سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ اسے یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو اسے ضرور ضرور شیئر کریں بچوں کو ضرور ضرور دکھائیں سورہ دہر ماہ مبارک رمضان میں ضرور ضرور پڑھیں تاکید کے ساتھ پڑھیں یہ وہ سورہ ہے جس کی آپ کو آغا تفسیر بیان کر رہے ہیں جس میں فضیلت بھی بیان کی گئی ہے ماہ رمضان کی اور اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے جو بیان کر رہے ہیں آئیے آغا سے سنتے ہیں آغا بسم اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله والصلاة والحمد رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اما بعد اعزائے گرامی سورہ دہر کی آیت نمبر جو ہے 17 ہے جس میں پروردگار جنتی نعمتوں کا تذکرہ کر رہا ہے کئی آیتوں میں کر چکا ہے پچھلی آیت میں جو ہے یہ تھا کہ وہ برتن اور وہ ساغر بھی چاندی کی ہوں گے جس میں جو ہے انسان کو پلایا جائے گا جنہیں یہ لوگ اپنے پیمانے کے مطابق جو ہے بنا لیں گے یعنی جتنے ان کی خواہش ہوگی نہ اس میں کم ہوگا نہ اس میں زیادہ ہوگا یہ پچھلی بات تھی آج کی بات جو ہے آیت نمبر 17 ہے جس میں پروردگار جنت کی نعمتوں کا تذکرہ کر رہا ہے کہ وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا یعنی اور جنت میں انہیں ایسے پیالے سے سیراب کیے جائیں گے یعنی صرف سیراب کی بات آ رہی ہے یعنی آپ سمجھ لیے اتنا جو ہے پلایا جائے گا یعنی جتنی بھی جو ہے انسان کوششیں خواہش رکھے گا ہر طریقے سے جو ہے ان کو سیراب کیا جائے گا اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یعنی اس زمانے کی بات ہے جب وہ یعنی عرب میں جو ہے پانی وغیرہ کا یعنی مسئلہ تھا بہت زیادہ مشکل سے پانی ملتا تھا اور پانی ملتا تھا تو یہ لوگ شرابی زیادہ تھے شراب بس بہت پیتے تھے پانی جو ہے راستہ چلتے چلے جا رہے ہیں راستے میں پانی مل رہا ہے تو مل رہا ہے نہیں مل رہا ہے تو یہ مسئلہ ہے تو اللہ جو ہے ہر طریقے سے ان کو متوجہ کر رہا ہے کہ تم اللہ والے بن جاؤ چشمہ بھی جاری ہوگا وہاں پر نہریں بھی جاری ہوں گی وہاں پر تمہیں جو ہے کہتے ہیں کہ بہترین ساغر ملیں گے جس میں کہتے ہیں آپ کو پلایا جائے گا جتنا تم خواہش کرو گے اس سے کم زیادہ بھی نہیں ہوگا اور جو چاہو گے وہ تمہیں ملے گا گاؤ تکیے پہ ٹیک لگائے بیٹھے ہو گے تم صرف جو ہے دنیا میں جو ہے اللہ والے بن جاؤ اور عقل کے مطابق جو ہے زندگی بسر کرو اور ظاہر سی بات ہے کہ آپ اگر غور کریں تو سورہ مومنون میں جو ہے جناب نوح کے بارے میں جو تذکرہ موجود ہے کہ پروردگار نے جو ہے نوح کے اوپر وحی نازل کی کہ تم جو ہے جب جناب نوح جو ہے تبلیغ کر رہے تھے اور نتیجے میں جو ہے ان کے اوپر یعنی لوگ جو ہے تانہ کشی کر رہے تھے اور باقاعدہ جو ہے ان کو پتھر سے مار رہے تھے تو پروردگار کے بارگاہ میں انہوں نے دعا کی تھی پروردگار جی یہ جو ہمیں جھٹلا رہے ہیں اس کے بارے میں ہماری مدد فرما جی تو پروردگار نے جو ہے جناب نوح سے ہی کہا تھا کہ میرے سامنے جو ہے تم کشتی بناؤ کشتی بنانے کا طریقہ بھی جو ہے وہی الہی کے ذریعے ہوا جی ہے نا اور اس کے بعد بھی پروردگار نے کہا کہ اپنے کو اور اپنے اہل کو اور جو مومنین ہیں ان کو جو ہے تم اس میں داخل کرو جیسا کہ روایت میں ہے کہ یعنی 7 مومنین تھے اور 1 جناب نوح تھے 8 لوگ تھے لیکن بعض روایت میں ہے کہ 80 لوگ تھے بہرحال جو بھی ہے تو اس میں جو ہے ان کو نجات ملی تو اب ظاہر سی بات ہے کہ پروردگار دنیا میں جو ہے ان کو دکھایا ہے سب کو دکھایا ہے کہ دیکھو اللہ کا عذاب جب شروع ہوتا ہے تو خطرناک ہوتا ہے اللہ کی طرف سے رحمت ہوتی ہے تو بہت کامیاب ہوتی ہے اور یہی ہوا
कि अब आप बताइए कश्ती इतनी बड़ी कश्ती, उसमें जो है जोड़े जोड़े नबी से कहा गया कि तुम जोड़े जोड़े जो है रखो, और उसके बाद फिर जो है मोमिनीन को जो अहल हैं उनको रखो, तो उसके बाद फिर जो है उनको नजात मिल गई। फिर परवरदिगार ने कहा कि देखो जब तुम लोग जो है सवार हो जाओ कश्ती में और आराम से बैठ जाओ तो शुक्र परवरदिगार अदा करो। तो शुक्र परवरदिगार अदा करने के लिए परवरदिगार ने इसलिए कहा कि तुम जो है अपने बारे में अपने हालात के बारे में सोचो, ये मजाक ना उड़ाना काफिरों का या ज़ालिमों का, कि उनको अगर ज़ालिमों को जो है जब अल्लाह ने नजात नहीं दी तो उसके नतीजे में जो है कहते हैं कि तुम शुक्रिया अदा कर रहे हो कि अल्लाह ने हमें ज़ालिमों से नजात दे दी, हमें बचा लिया। यहाँ पर ताकीद जो की जा रही है, एक इशारा ये भी किया जा रहा है कि जो है अगर किसी ने वो काम अंजाम दिया है और खुदा ने उसको निजात नहीं दी है तो उसका मजाक न उड़ाओ, बिल्कुल नहीं, उसको उसके लिए लगा ही ना, मजाक न उड़ाओ उनका, यानी खुद अपने बारे में सोचो, अल्लाह का शुक्र अदा करो कि तुम्हारे लिए अल्लाह ने ऐसा रास्ता अपना दिया, ऐसा भेज दिया, ऐसा बचा लिया, तुमको पर नेमत नाजिल कर दी उसने, ये तमाम चीज़ें। तो मेन मसला हमें जो बताने का मकसद है यहाँ पर कि परवरदिगार ने दुनिया में ही दिखाया कि देखो जालिमों को जो है गर्क होना पड़ा पानी में, हर तरफ पानी था, नीचे से पानी निकला, ऊपर से पानी गिरता रहा, हर तरीके से पानी पानी रहा, लेकिन अल्लाह को अगर बचाना था तो एक कश्ती को उसने बचाया और सबको गर्क कर दिया। यानी आप देखिए कि अल्लाह ये दिखाना चाह रहा अपनी कुदरत को कि हम जिसको बचाना चाहते हैं उसको हम बचाते हैं, और जिसको हम गर्क करना चाहते हैं तो बाकायदा घर समेत तमाम कहते चीज़ें जो हैं गर्क हो गई, खुद इंसान गर्क हो गया, जालिमिन जो थे जो मजाक उड़ा रहे थे नबी का वो सब गर्क हो गए, लेकिन ये मोमिनीन जो है अल्लाह ने इनको बचाया कश्ती के ज़रिए। एक कश्ती को जो अभी पानी ऊपर से भी गिर रहा है और नीचे से भी उबल रहा है पानी जी। तो अब मसला यह है कि परवरदिगार ने सिर्फ इतना कहा कि तुम शुक्र परवरदिगार अदा करो। तो हमें भी जो है यही बताया जा रहा है कि दुनिया में इंसान को हर वक्त हर लम्हे जो है शुक्र अदा करना चाहिए। कम से कम 5 दफ़ा जो है नमाज पढ़ते हैं तो उसी में जो है कहते हैं हम शुक्र परवरदिगार का सजदा करते हैं, नहीं करते हैं, नमाज ख़त्म हुई हमने शुक्र शुक्रन कह दिया, सजदा किया, तो यही हमारे लिए जो है कम से कम जो है एक शुक्रिया का सजदा तो हमने किया कि अल्लाह ने हमें ज़िंदगी दी, अल्लाह ने हमें ताकत दी, अल्लाह ने हमें तौफीक दी, तमाम चीज़ें जो है हर तरह के शुक्रिया अदा करना चाहिए। तो मतलब कहने का है कि जो अफराद यहाँ पे शुक्रिया अदा करते रहेंगे अल्लाह रोज़ क़यामत उनके लिए नेमतों को मुशख़्स करता चला जाएगा। तो इसलिए हमें मुतवज्जे रहना है कि दुनिया में इसीलिए इबरत के लिए रखा है अल्लाह ने, इबरत फ़ातबरु या उलिल अफ़सार, तुम इबरत हासिल करो, ऐ साहिबान बसीरत, ऐ साहिबान अक्ल, तुम इबरत हासिल करो, दुनिया में तुम्हारे सामने सब चीज़ें मौजूद हैं, अजाब भी हो रहा है, नजात भी मिल रही है, हर तरीके से अल्लाह ने जो है नेमतें भी नाजिल की हैं। तो बाकायदा जो है इंसान सोचे कि यानी हमें अल्लाह ने अभी तक ज़िंदगी दी है तो अल्लाह के शुक्र है, हमें जो है पूरा कर रहा है अल्लाह का हमें शुक्र है, तो शुक्रिया अदा करने के लिए हमसे कहा गया तो उसके नतीजे में जन्नत में जगह मिलेगी। अगर यहाँ पर शाकिर होंगे, यहाँ पर एक आपसे सवाल करना चाहूँगा, अभी आपने एक बात कही कि खुदा बंदे आलम कह रहा है कि इबरत हासिल करो, हमने हर चीज़ को मखलूक को मखलूक़ात को तुम्हारे लिए जो पैदा किया बनाया इंसान के लिए बनाया, और इंसान के लिए बनाया तो इसलिए बनाया कि वो उससे इबरत हासिल करे, बिल्कुल, यानी कि आदम के जो बेटे थे हाबिल ने काबिल को कत्ल किया, बिल्कुल, हाबिल ने हाबिल को कत्ल किया, उसके बाद फिर जब काबिल ने काबिल कत्ल करने वाला हाबिल हाबिल को कत्ल किया, तो जब वो हाबिल कत्ल हो गया और उसके बाद फिर काबिल ने सोचा कि इसका क्या करें, तो खुदावंदे आलम ने कौवा भेजा, दो कौवे भेजे, इबरत हासिल करने के लिए कौवा भेजा, समझाने के लिए, समझाने के लिए, समझ जाओ, अब समझ जाओ। यहाँ पर जो सवाल है मेरा वो ये है कि खुदावंदे आलम एक तरफ कह रहा है कि इबरत हासिल करो, और इससे पहले जब बात हो रही थी कि हमने हमने जिसको चाहिए उसको निजात दी, जी बिल्कुल, इन दोनों जो दोनों लफ्ज हैं, दोनों बातें, इन दोनों में अच्छा सवाल है आपका जी, और बहुत अच्छी बात है। तो अल्लाह पहले ही बता रहा है कि तुम जो है अगर मेरे रास्ते पे चलते रहोगे, इसीलिए तो आप देखें जनाब नूह ने जब परवरदिगार की बारगाह में बददुआ की थी तो उस वक्त जो है परवरदिगार ने फौरन अज़ाब नाज़िल नहीं किया, मोहलत दी, 120 साल मोहलत दी, कहा दरख्त लगाओ 40 साल में दरख्त तैयार हुआ, पटरे बनाओ 40 साल में पटरे तैयार हुए सूखे, और फिर कश्ती बनाओ 40 साल में कश्ती बनी, यानी 120 साल अल्लाह ने मोहलत दी, एकदम से जो है अल्लाह ने अज़ाब नाज़िल नहीं किया, ये भी बहुत अहम पहलू है। और अल्लाह जो है फौरन अज़ाब भी नाज़िल नहीं करता, 120 साल के बाद अज़ाब नाज़िल किया ताकि ये सुधरने वाले सुधर जाएं,
और फिर जनाब यूनुस का वाकया भी जो है अल्लाह ने बता दिया। जनाब यूनुस कौन थे? एक नबी थे, नबी थे, लेकिन उन्होंने जो है जब देखा कि कौम वाले हमको यानी नहीं मान रहे हैं और अल्लाह को नहीं मान रहे हैं, तो उन्होंने जो है ऐलान किया, अल्लाह की बारगाह में बददुआ की, तो अल्लाह ने कहा फलां वक्त जो है अजाब नाजिल होगा। तो अब जो है अल्लाह ने जब कह दिया कि फलां वक्त अजाब नाजिल होगा, तो इन्होंने जो है जनाब यूनुस ने बाकायदा यानी कौम वालों के दरमियान जो है खिताब किया और कहा कि देखो मैं तो जा रहा हूँ, फलां वक्त जो है तुम पर अजाब नाजिल होगा। ये कह के जो है जनाब यूनुस जो है बस्ती ज़बाहा चले गए, और वहाँ पर जो है एक आलिम था, एक आबिद था, उसने जो है कहा कि भाई जय जनाब यूनुस ने जो कहा है बिल्कुल सही कहा है, अजाब अगर कह दिया यूनुस ने अजाब नाजिल होगा तो होगा। तो लोगों ने कहा फिर अब क्या करें? कहा एक रास्ता है। कहा क्यों क्या? कहा मर्दों का अलग कर दो, औरतों का अलग कर दो, बच्चों का अलग कर दो, गोद में बच्चे हैं उनको भी अलग कर बैठा लो, अलग कर दो, जानवरों को छोड़ दो, निकाल दो, छोड़ दो, और उसका सब फरियाद करें, औरतें अलग फरियाद करें, मर्द अलग फरियाद करें, बच्चे अलग रोते रहें, रोने दो, उसके बाद जो है अल्लाह की बारगाह में दुआ करो। तो अब वही हुआ कि सब ने जो है कहते कि भाई आबिद ने आलिम में जो है एक तरीका बताया जी। और नतीजे में यही हुआ कि अजाब तो ऊपर चल चुका था लेकिन दरमियान में अजाब को रोक लिया। जनाब परवरदिगार ने जो है जनाब जिब्रील से कहा कि जाओ अजाब रोको, अजाब रुक गया, अजाब नाजिल नहीं हुआ, नहीं हुआ। क्योंकि अल्लाह की रहमत जो है उसके गजब पर भारी है। अल्लाह का खुदा बंदे आलम अगर जजा देता है तो वो फौरन देता है, और अगर सजा देता है तो वो मोहलत देता है, मोहलत देता है, अभी भी संभल जाओ, संभल जाओ, कर लो, संभल जाओ, अभी भी पलट आओ, संभल जाओ। जी जी, ऐसे कहते एक वाकया है कि एक यानी आलिम जो है बैठा हुआ था, यानी ऐसे ही बैठा हुआ था अपने घर के पास या दुकान के पास या रास्ते में कहीं बैठा हुआ था, तो उधर से जो है किसी बादशाह गुजर हुआ या किसी शख्स से गुजर हुआ, तो उसने पूछा कि क्या कर रहे हैं आप? कहा कि मैं बंदों और अल्लाह के दरमियान जो है मुसालहत करा रहा हूँ। कहले क्या मतलब? मुसालहत करा रहा हूँ ताकि दोनों आपस में मुसालहत कर लें, अल्लाह और बंदा, लेकिन जो है अल्लाह तो मान रहा है लेकिन बंदे नहीं मान रहे। फिर वो आलिम दीन एक दिन जो है कब्रिस्तान में दिख गया, तो फिर जो है बादशाह के गुजर हुआ, उस शख्स से गुजर हुआ, तो कहा कि अब क्या कर रहे हैं यहाँ पर? कहने हम मुसालहत करा रहे हैं अल्लाह और बंदे के दरमियान, लेकिन बंदा तो मान रहा है, अल्लाह नहीं मान रहा है। यानी बताना चाह रहे हैं आलिम दीन कि जब मर जाओगे तो अब जो है तो कोई फायदा नहीं है, दुनिया में तुम हो तो अल्लाह मानता रहेगा, जब भी तुम अल्लाह की बारगाह में पनाह लोगे, अल्लाह से मांगोगे, अल्लाह जो है मान जाएगा और तुम्हें देता रहेगा, लेकिन जब तुम कब्र में चले जाओगे तो अल्लाह नहीं मानेगा। तुम चाहे जितना कहते रिक्वेस्ट करते रहो, चाहे जितनी कहते कि इल्तमास करते रहो, तो देखिए यही फर्क है कि मरने के से पहले जितना इंसान कर सके उतना कर ले, अल्लाह मान जाएगा। तो वही मसला यहां पर है, जनाब यूनुस ने बददुआ की थी लेकिन इन लोगों ने जो है अल्लाह की बारगाह में पनाह लिया और मैंने बाकायदा इल्तमास किया, रोए, गिड़गिड़ाए, बच्चे अलग, तो नतीजे में क्या हुआ? अल्लाह ने अजाब रोक दिया। अब इधर भी देखिए आप, जनाब यूनुस जो कि नबी हैं, अल्लाह की तरफ से नुमाइंदा बन गए हैं ना, हादी हैं, उन्होंने जब देखा अजाब नाजिल नहीं हुआ तो क्या किया? कहे कि अब जो है बस्ती में हम जाएंगे तो लोग क्या कहेंगे? यही से सोचा, अगर ये सोचना गलत नहीं था, गलत नहीं था, सोचा सिर्फ ये कि अगर बस्ती में हम चले गए, अजाब नाजिल नहीं हुआ है, तो लोग ये कहेंगे देखा यूनुस अजाब नाजिल नहीं हुआ तो हम कैसे जाएं बस्ती में, तो वो अपना दूसरी तरफ जाने लगे। तो अल्लाह ने भी जो है यानी इतनी चीज को अल्लाह ने कहा कि तुम नुमाइंदे हो, तुम नबी हो, तुमने जो कहते कि ये क्यों सोचा? इसी सोच पर, अगरचे गुनाह नहीं है, इसी सोच पर अल्लाह ने क्या किया, यानी मछली के पेट में डाल दिया जनाब यूनुस को। जब वो कश्ती पार होने लगे तो एक मछली आई, वो बार बार कश्ती गिरा रही थी, तो लोगों ने कहा कि ये वो मल्ला ने कहा जो चला रहा था, कहा कि भैया एक आदमी कोई जाएगा तभी तो सब बचेंगे, वरना सब के सब जो है ख़त्म हो जाएंगे। तो फिर कहा कुरानदाजी की जाए, किसका नाम जाएगा? जिसका देखा तो जनाब यूनुस का नाम आया। कुरानदाजी जब की गई जी, तो उसमें जो कहते कि यूनुस का नाम आया, यूनुस को जो उठाकर मछली के पेट डाल दिया और मछली के पेट भी मछली चली गई। उसके बाद जो है जनाब यूनुस ने जो है अल्लाह की बारगाह में कहा सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन फस्तजबन लहु व नज्जैनाहु मिनल ग़म व कज़ालिका नुज़िल मोमिनीन। यानी परवरदिगार तू पाक व पाकीज़ा है, मैंने तर्के औला किया, यहाँ ज़ालिमीन से मुराद तर्के औला है, यानी गुनाह नहीं है, तर्के औला किया है,
तू पाक मुनज़्ज़ा है। जैसे मुतवज्जे हुए अल्लाह ने फौरन मछली की पेट से बाहर निकाला। और यहां तक है कि अगर जनाब यूनुस मुतवज्जे ना होते तो अल्लाह इसी तरह ता कयामत जो है जनाब यूनुस को जो है मछली के पेट में रखता। तो मुतवज्जे हो गए फौरन जो है मछली के पेट से बाहर। अब यहाँ पर एक बात और समझने वाली है नाज़रीन के लिए कि तमाम नबियों ने अपनी उम्मत के लिए बहुत से काम किए, तबलीग के लिए पत्थर खाए, नू नोहा के वजह से नू नाम पड़ गया, लेकिन बददुआएं भी करी, लेकिन एक रहमतुल्लिल आलमीन, बिल्कुल यही तो मतलब फजीलत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इतने जुल्म हुए, पूरा घर तबाह कर दिया गया, लेकिन उनको तो छोड़िए, उनके किसी आल में से किसी ने बद्दुआ नहीं की, कभी भी बद्दुआ नहीं की। तो यही मसला है कि क्योंकि अहले बैत अतहार की जो फजीलत है वो आला है और इनके अंदर सब्र का मादा, तहमुल का मादा सबसे ज्यादा है। जी। और आखिरी नबी ने है यहाँ तक कहा कि जितनी अजियतें मुझे दी गई उतनी अजियतें किसी को नहीं दी गई। और इसीलिए आप देखें रहमतुल आलमीन का लक़ब इनको मिला है, अल्लाह ने इनको रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा, आलमीन के लिए रहमत है। और वही जो है तमाम इमामों में जो है ये बात थी, हर इमाम में वही बात थी। वरना आप सोचिए तो एक लम्हे के लिए मामूली बात थी कि आप जो कहते कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम को आकर जो है वो बुरा भला कह रहा है, गाली दे रहा है, मौला कह रहा तो गाली बुरा भला कह रहा है, गाली दे रहा है, तो इमाम हसन सलाम एक जुमला कह रहे हैं कि लगता है तुम सफ़र से आए हो, थके हुए हो, चलो घर खाना खिला देते हैं, पानी पिला देते हैं, ठहरने की जगह देते हैं, कपड़ा देते हैं, पैसा देते हैं, सब दिया। उसके बाद वो कदमों बिगिर कहता है कि मौला जब मैं आया था तो सबसे ज़्यादा दुश्मन आपको समझता था, लेकिन आज मैं जब जा रहा हूँ तो सबसे ज़्यादा बेहतर जो समझता हूँ आप हैं। तो यानी ईमान ला के गया। तो मतलब कहने का यह है कि कूड़ा पड़ रहा है नबी के ऊपर, रोज उधर से जा रहे हैं, बहरहाल तो लंबी गुफ्तगू ना हो, तो भाई रहमतुल आलमीन अल्लाह ने बनाकर भेजा था, मेहरबान थे ये बाकायदा, तो मेहरबानी का एक नमूना पेश किया इन्होंने। वरना आप बताइए जनाब यानी हुर के बारे में, भाई इमाम हुसैन साहब का रास्ता हुर ने रोका ना रोका, नहीं रोका। हम में से कोई अगर होता और हुर जो है हमारे पास आ जाते मसलन फॉर द एग्जाम्पल, तो इंसान जो है फौरन कहता है तुम्हें तो रास्ता रोका है था, लेकिन नहीं, इमाम हुसैन सलाम ने फौरन जो है देखे उनको सीने से लगाया और कहा हुर जो है तुम दुनिया में भी हुर हो आखिरत में भी हुर हो, यानी माफ करके और मेहरबानी करके बताया दुनिया वालों को कि हमारा मिजाज क्या है। हमारा मिजाज वही है जो अल्लाह का मिजाज है। अल्लाह जो कहते हैं कि रहीम है तो हम भी मेहरबान हैं, अल्लाह सरीउ रज़ा है, वो जल्दी राजी हो जाने वाला, तो हम भी जो है राजी हो जाते हैं बस जल्दी से आपके सामने। तो यही मसला है कि जन्नत में जो है बाकायदा नेमतों का तस्करा हो रहा है, ये उनके लिए है जो शुक्र परवरदिगार अदा करते रहते हैं और दुनिया में जो है अहले बैत और अल्लाह का कहना मानते रहते हैं। इसीलिए कहा था वयुस्कौन फीहा कासन काना मिजाजुहा जंजबीला, जन्नत में जो है उन्हें ऐसे प्याले से सैराब किए जाएंगे, उनको किया जाएगा कि जिसमें जंजबील की आमेजिश होगी। जंजबील एक चीज है, उस जमाने में अरब में जब शराब पीते थे तो जंजबील मिला लेते थे। जंजबील जो है मुअत्तर इत्र वाली चीज होती है, खुशबूदार शय होती है। जंजबील जो है अरब शराब में जंजबील की आमेजिश को बहुत पसंद करते, मखलूत कर देते थे, पसंद बहुत करते थे। तो अब मसला यह है कि जंजबील जो है दर हकीकत एक ऐसा पानी होता है जो जायके में अदरक की तरह होगा, ठीक है ना, और उसके मिलने की वजह से शराब की लज्जत और ज्यादा हो जाती है। तो यह जंजबील है। तो इसीलिए परवरदिगार ने जो है बाकायदा जो है कहा कि देखो वहां पे जो चीजें मिलेंगी उसमें जंजबील मिली होगी, यानी जंजबील बहुत पसंद करते थे ये लोग। तो अल्लाह ने कहा कि देखो अब तुम्हें वहां जंजबील भी मिलेगी, लेकिन वो जंजबील अलग होगी, वो अलग होगी और इससे कहीं बेहतर, इससे कहीं बेहतर होगी। तो मतलब ये कहने का अल्लाह जो है मिजाज के मुताबिक जो है तमाम कहते नेमतों का तस्करा कर रहा है कि देखो तुम दुनिया में इसके पीछे पड़े हो, हम आखरत में इतना देंगे, तुम बस एक काम करो, तुम मानो और अमल करते रहो। तो ये तमाम चीज़ों का पेश नज़र अगर रखी जाए बातों को तो हमारे लिए जो है कारामत साबित होगी। तो बहरहाल जो है अल्लाह जो है जन्नत की नेमतों का तस्करा कर रहा है और ये बताया कि वहाँ पे ऐसे कहते कि प्याले में जो है सैराब किए जाएंगे कि जिसमें जो है जंजबील की आमेजिश होगी, यानी मखलूत हो किया जाएगा और जिसके ज़रिए जो है इंसान बड़ा लुत्फ़ और लज्जत महसूस करेगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
अब यहाँ पर वक्त हमारा ख़त्म हुआ, इंशाल्लाह कल की नशिस्त में इसी से आगे बात करेंगे आपसे, और आयत नंबर 18 की तो जो तफ़सीर है, इंशाल्लाह 17 आयत थी, नहीं 18 कल की बात कर रहा हूँ, कल 17 पर एक बार आपसे हम फिर से बात करेंगे, और उसके क्योंकि कल 18 आयत नंबर है। तो नाज़रीन इस प्रोग्राम को समाप्त फरमा रहे हैं, और इंशाल्लाह हम इनसे गुजारिश करेंगे कि आप के अजहान में अगर कोई सवाल हो तो आप ज़रूर ज़रूर करें, आपको नेक्स्ट एपिसोड में आपको उसका जवाब दिया जाएगा, कमेंट बॉक्स में ही आप सवाल कर सकते हैं। अगर इजाज़त चाहेंगे आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी आपसे, अस्सलाम वालेकुम। तो नाज़रीन ये थे उज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना मुमताज़ जाफ़र साहब क़िबला, जो बात कर रहे हैं हमसे प्रोग्राम तफसीर कुरान में सूरह दहर की आयात के हवाले से। जैसा कि आपसे फिर एक बार गुजारिश करूंगा कि अगर आपके अजहान में कोई सवाल हो तो ज़रूर ज़रूर करें, इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में आपको इसका जवाब दिया जाएगा। देखते रहें हुसैनी चैनल, मैं आपका मेज़बान जैन रिज़वी, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।